भारत में अचानक हो रही ये बारिश, क्या ये सिर्फ मौसम है या किसी बड़े एक्सपेरिमेंट का रिजल्ट? सोशल मीडिया पे दावा, बिल गेट्स इज कंट्रोलिंग द वेदर। सच क्या है? 60 सेकंड में पूरा खेल समझ लो। दरअसल बिल गेट्स ने एक प्रोजेक्ट को फंड किया है, नाम है स्कॉपिक्स। इसमें आसमान में छोटे छोटे पार्टिकल्स छोड़कर सूरज की गर्मी कम करने की बात होती है। सुनने में तो ये मौसम कंट्रोल जैसा लगता है ना? लेकिन असली सच्चाई ये है, ये सिर्फ रिसर्च स्टेज में है। कोई रिमोट कंट्रोल नहीं है जिससे वो भारत में बारिश ऑन ऑफ कर दे। अभी इंसान इतना पावरफुल नहीं हुआ है। तो फिर बारिश क्यों हो रही है? असल वजह है वेस्टर्न डिस्टर्बेंस। भूमध्य सागर से आने वाली ठंडी नमी भरी हवाएं जब हिमालय से टकराती हैं तो बारिश और ओले गिरते हैं। इस बार ये सिस्टम ज्यादा एक्टिव है और ऊपर से अरब सागर की नमी ने इसे और स्ट्रांग बना दिया है। तो अगली बार जब कोई कहे बिल गेट्स बारिश करा रहे हैं, उसे ये वीडियो दिखाना, क्योंकि सच ये है, ये सब प्रकृति और क्लाइमेट चेंज का असर है। कोई सीक्रेट बटन नहीं। आपके यहाँ बारिश हो रही है या नहीं, कमेंट में बताओ और ऐसे ही फैक्ट वीडियो के लिए सब्सक्राइब करो।